आहिस्ता चल जिंदगी, अभी कई कर्ज चुकाना बाकी है। कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फर्ज निभाना बाकी है। कुछ हसरतें अभी अधूरी हैं, कुछ काम भी और जरूरी हैं। ख्वाहिशें जो घुट गई इस दिल में, उनको दफनाना बाकी है। कुछ रिश्ते बनकर टूट गए, कुछ जुड़ते जुड़ते छूट गए। उन टूटे छूटे रिश्तों के जख्मों को मिटाना बाकी है।